कहानी का नाम खिड़की का साया। रात के 12 बजे थे। अजय अपने कमरे में लेटा मोबाइल चला रहा था। अचानक खिड़की के बाहर किसी के झांकने की आवाज आई। उसने सोचा शायद कोई बिल्ली होगी, लेकिन फिर खिड़की पर खटखटाने की आवाज आई। अजय ने धीरे से पर्दा हटाया। बाहर कोई खड़ा था, पर चेहरा साफ नहीं दिख रहा था। डर के मारे उसने खिड़की बंद कर दी और वापस बिस्तर पर लेट गया। तभी उसके फोन पर एक मैसेज आया, मैं देख रहा हूँ। अजय डर से कांप उठा। उसने धीरे धीरे खिड़की की ओर देखा, और इस बार वो चेहरा खिड़की के अंदर से देख रहा था। अगली सुबह अजय के कमरे की खिड़की टूटी हुई मिली और अजय गायब था।